हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सौरभ भारद्वाज। आप देख ही रहे हैं गर्मी ज़्यादा है। इन सिचुएशनों में आप ठंडा पानी पी लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, कोई भी ऐसी ठंडी चीज़ इनटेक कर लेते हैं जिससे आपका गला ख़राब हो जाता है या कफ हो जाता है। तो इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप 2 होम्योपैथिक मेडिसिन इनटेक कर सकते हैं। एक डल्गा मारा एंड दूसरी है एकोनाइट। ये दोनों मेडिसिन थ्राइस अ डे आप लें। विद इन 3 days आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। थैंक यू।